राम राम भाई सारे आने। दोस्तों मेरी जीएफ के कहने पे मैं मेघालय आ गया हूँ। हम लोग ट्रैक करने जा रहे हैं। आई लव यू बाबू। मेरी जीएफ मुझे बहुत ऊंचाई पे लेके जा रही है, लगता है वहां जाके कुछ सरप्राइज देने वाली है। दोस्तों हम फाइनली ऊपर पहुंच गए हैं। मेरी जीएफ मुझे खाई के पास सेल्फी लेने के लिए बोल रही है। ले लूं क्या? A few moments later. बेटा तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। तू देख बच गया। दोस्तों ये तो अच्छा हुआ मम्मी ने 2 जोड़ी कपड़े के साथ पैराशूट भी पैक कर दिया था। लव यू मम्मी।